हाँ भाई, कैसी लगी? आगे स्वाद। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें बैगन। मैं नहीं बताऊंगा। अब बोल। तो करना। परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से। ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए। करो फिर। ससुर सड़क से उठाकर स्टार बना दूंगा मैं। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। एंट्री अच्छी है लेकिन बैठने का तरीका अभी बड़ा कैजुअल है। सह लेंगे थोड़ा सा। बिल्लो बग्गे बिल्ले यहाँ दा की करेंगी, बग्गे बग्गे बिल्ले यहाँ दा की करेंगी। मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है। मेरे मुंह से निकल गई, क्या बताऊं? अब बोल। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? शाबाश बेटा। रुको जरा, सबर करो। भाई मुझे माफ कर दो। कोई तरीका है भीख मांगने का? ओ माँ गुटुरुला। मेरे से प्यार करती है या नहीं करती? कोई आपसे प्यार क्यों करेगा? तो उससे मेरा क्या फायदा? ये बुड्ढा मेरे बीच में बहुत बोलता है। शाबाश बेटा। जलवा है हमारा। तो ओ माँ गुटुरुला। जलवा है हमारा। नीचे से चेक कर। अरे भाई तुम लोग का नाम लिस्ट में नहीं है। चीटिंग करता है तू। दारू नहीं रे बाबा, दवाई है। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन हो रहा है। ओह गॉड, एक बार दिला दे। हम करते हैं प्रबंध, आप चिंता मत करिए। तो करना। वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर दे ताकि मेरे हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी मिले। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।